हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। मेरा नाम है खुशी और मैं लेके आई हूँ आपके लिए इतना हेल्दी काढ़े की रेसिपी, जिसको पीने से आपको किसी भी प्रकार की हो रही समस्या से मिनटों में राहत मिलेगी। जैसे सर्दी, जुकाम, खांसी, नज़ला, सूखी खांसी, बलगम खांसी, जोड़ों में दर्द, मियादी बुखार आदि किसी भी प्रकार की समस्या में ये 100% फ़ायदा पहुँचाता है। आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा, क्योंकि ये जड़ी बूटियों से बना हुआ काढ़ा है। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। काढ़ा बनाने के लिए यहाँ पे हमने कुछ मसाले ले लिए हैं। ये लौंग है, 10-12 हमने लौंग ली है, 10-12 काली मिर्च ली हैं। हमने गिलोय की डंडी को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया था। हमने 10-12 तुलसी के पत्ते लिए हैं और अदरक का टुकड़ा लिया है और 5-6 हमने मुनक्का लिए हैं। थोड़ी सी हमने दालचीनी ली है और हमने थोड़ा सा हल्दी का टुकड़ा लिया है। हल्दी हमको नेचुरल वाली यूज करनी है, जड़ वाली हल्दी का यूज करें, केमिकल वाली हल्दी का बिल्कुल यूज ना करें, नहीं तो काढ़े का आपको कोई असर नहीं होगा। काढ़ा बनाने के लिए हमने एक पतीला भर के पानी ले लिया है। हमारा ये लगभग 1 लीटर पानी है। हम 1 लीटर का काढ़ा बनाएंगे। अब हमारा पानी बॉईल हो चुका है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। सबसे पहले हमने हल्दी को जो टुकड़े टुकड़े किया था वो डाल देंगे इसमें। अब हम इसमें तुलसी के पत्ते डालेंगे, ये हमने धो लिए थे। अब हम इसमें अदरक डालेंगे, ये हमने कूट लिया था। कुटी हुई गिलोय डालेंगे। दालचीनी डालेंगे। काली मिर्ची डालेंगे। लौंग डालेंगे। ये हमारे मुनक्के थे, ये भी डाल देंगे और इसको हम बॉईल होने देंगे। इसका आधा पानी हो जाए, जब तक हम इसे बॉईल करेंगे। अच्छे से खौला लेंगे। आप एक बार इस काढ़े को बना के पिएंगे ना, आप सारे डॉक्टरों की दवाइयों को भूल जाएंगे और आप इसी काढ़े का सेवन करेंगे। इसमें कोई केमिकल नहीं होता, इसीलिए ये हमारी सेहत को नुकसान नहीं पहुंचाता है। हम एक बार पहाड़ों पे घूमने गए थे, वहाँ पे मेरे को बहुत ज़ोरों से नज़ला जुकाम हो गया था। मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो गई थी। तो वहाँ पर एक आंटी जी ने हमको ये काढ़ा बना के पिलाया था। उनको तुरंत आराम लग गया था। इसलिए मैंने सोचा मैं आपके साथ इस काढ़े की रेसिपी को शेयर करती हूँ, ताकि और लोगों को भी फायदा हो। आप देख सकते हैं हमारा काढ़ा अच्छे से खोल रहा है, इसमें से एक अच्छी सी खुशबू आ रही है। अब ये लगभग हमारा काढ़ा तैयार होने वाला है।
देखिए दोस्तों, हमारा काढ़ा बनके तैयार है। ये अच्छे से खोल चुका है। अब हम गैस बंद कर देंगे। देखिए ये आधा हो चुका है। हमको इतना ही खुलाना है, इससे ज्यादा नहीं खुलाना है। अब हम इसको हल्का सा ठंडा हो जाने देंगे, तब हम इनको गिलास में ट्रांसफर करेंगे। अब हम इसको छान लेंगे। देखिए हमारा काढ़ा बनके तैयार है। हमने ये काढ़ा 4 लोगों के लिए बनाया था, जो कि 1 लीटर पानी से बना है। आप अपने हिसाब से काढ़ा बना सकते हैं। ये काढ़ा नज़ला, जुखाम, खांसी, बुखार, किसी भी प्रकार की आपको समस्या हो उसमें आपको तुरंत आराम मिलेगा। आप अपने घर में बनाएं और दवाइयों को भूल जाएं। ये काढ़ा बना के आप भी पिए, अपने परिवार को भी पिलाएं और स्वस्थ रहें। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।